क्या आपको चलिए पता देखते है हैं। कि चीन के किसान बहुत ही बड़े पैमाने पर इस तरह से टमाटर को धूप में सुखाते हैं और ऐसा करना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। असल में जब किसान बहुत ही बड़े लेवल पर टमाटर की खेती करता है तो बचे फ्रेश टमाटर को बर्बाद करने के बजाय ये उन्हें बीज से काट कर उस पर पर्याप्त ये एक बहुत ही मात्रा में अच्छा नमक आइडिया है। छिड़क कर धूप में सूखने के लिए डाल देते हैं। और इसके लिए सबसे पहले फ्रेश टमाटर को धुल कर अच्छे से साफ किया जाता इसको है और लॉन्ग जब टाइम ये तक पूरी स्टोर तरह करके से रख सूख सकते हैं। जाते हैं तो ये काफी लंबे टाइम तक खाने लायक बने रहते हैं, जिसे मार्केट में लोग खरीदते भी हैं और इससे किसान का नुकसान भी